अस्सलाम वालेकुम। तो मेरा सेकंड वीडियोस आज स्टार्ट हो रही है। सुबह है और सुबह का नाश्ता अभी बना रहा हूँ। तो ऑलरेडी टी तो बन गई है, चाय मेरी बन गई है और अब जो एग्स है वो बनाएंगे। तो करता हूँ अपना नाश्ता और फिर छोटा सा शिफ्ट मिला है, आज जुम्मा है तो वो करते हैं। फिर जुम्मे का नमाज भी पढ़ेंगे। तो मेरे साथ रहिएगा, कहीं आपको नहीं जाना, ये वीडियो आपको पूरा देखना है। पे हो और बहुत ज़बरदस्त बारिश हो रही है बाहर, ये आप देख सकते हो। बहुत ही ज़बरदस्त बारिश, 11 बज गए हैं दिन के सुबह और बहुत ज़्यादा बारिश हो गई है। बारिश स्टार्ट हो गई है, जुम्मा है, मैं जॉब पे हूँ ऑलरेडी। तो जी मैं अपने जॉब में हूँ, तकरीबन फिनिश करने वाला हूँ, 1 घंटा बाकी है और फिर जुम्मे के नमाज़ पढ़ेंगे। जैसे कि आपको पता है, मैंने बताया है, ये हमारी ऑफिस है। हमेशा जॉब वही होनी चाहिए जिसमें आपकी सेल्फ सेटिस्फेक्शन हो, आप खुद खुश हो। जो जॉब आप करते हो आपको उसमें खुशी मिलती हो। तो जो मेरा जॉब है, मैं पिछले 5 साल से करता हूँ और मैंने 19 लाख कस्टमर को सर्व किया है जो सिस्टम में आ रही है। तो मुझे खुशी है क्योंकि एक तो मेरे जो कपड़े हैं वो कभी गंदा नहीं होते क्योंकि हम खड़े होते हैं, कस्टमर सर्विस करते हैं। दूसरा, ये एसी आप देखते हो और बाहर का भी मैं दिखाता हूँ अभी। तो मेरे इस जॉब में सबसे अच्छी बात यह है कि सारा जो हमारे स्टोर है वो एयर कंडीशन वो है। तो जब अभी अगर बाहर अभी गर्मी चल रही है ऑस्ट्रेलिया में, तो बाहर जो है 35 to 30 सेंटीग्रेड गर्मी है। मैंने 22 पे लगाई है, यहाँ पर 22 नॉर्मल सेंटीग्रेड है अभी चल रही है। दूसरा, अगर बाहर ठंड हो तो आप गर्मी यहाँ यानी कि गर्म लगा सकते हो। तीसरी और सबसे ज़बरदस्त बात, मैं नमाज अपने टाइम पे पढ़ सकता हूँ क्योंकि मुझे टाइम मिलता है। मेरा जा नमाज यहाँ ऑफिस में पढ़ा है और मैं यूँ अपने नमाज 10 मिनट में पढ़ सकता हूँ। और चौथी सबसे अच्छी बात, जो मेरा ओनर है वो मेरे साथ हॉनेस्ट है और मैं उसके साथ हॉनेस्ट हूँ। हेलो, hi, how are you? This is the fare number 6, $48. Is a card. You need a receipt for that? Thank you. See ya. Sorry? We don't have that at the moment. Before we have. Oh, you want to see this one? तो ये चंद बातें हैं जो मुझे बहुत पसंद है। एक स्टैंडर्ड पे रेट भी मिलता है हमें, यानी कि स्टैंडर्ड सैलरी हमें मिलती है। मोस्ट इम्पॉर्टेंट एक बात जो मैं भूल गया था, तो वो सिक्योरिटी है इंसान की। तो जब भी आपको सिक्योरिटी इशू महसूस होती है, खुदा ना करे हमें महसूस होता है कि कोई कस्टमर जो कि रॉबरीज करने आया है, यानी कि कोई चोरी की नीयत से है या कुछ भी है, तो हमारे गले में ये बांधा हुआ है, तो हमें इसको प्रेस करना है। तो हमें डायरेक्टली 1 सेकंड में पुलिस की कॉल आ जाएगी या कोई भी हेड ऑफिस से कॉल आ जाएगी। वो कहेगा कि आपको पुलिस चाहिए या आपको फायर वर्कर चाहिए, फायर तो नहीं लगा है, या आपको एम्बुलेंस चाहिए। तो 3 वो पूछेंगे आपसे, तो आप उसको बताएंगे कि मुझे ये चीज़ चाहिए। तो आप उसको यानी कि विदिन 5 to 10 मिनट्स वो आप तक पहुंच जाएंगे। तीसरी, जो हमारी डोर्स है, मेन डोर, वो हमारी कंट्रोल में होती है। जब हम चाहे किसी को अंदर आने दे सकते हैं, जब हम चाहे उसे लॉक कर सकते हैं, तो वो भी बहुत अच्छी हमारी जॉब में है। तो ये चंद चीज़ें जो बहुत अच्छी मुझे लगती है और मैं ये जॉब करता हूँ। एक स्टैंडर्ड पे रेट्स भी मिलता है और सबसे अच्छा कि अब अगर आप लोगों को बताऊँ कि मैंने इस सारे से मुश्किल काम इसमें क्या है, ये जो कार्टन है, ये इसको उठाना हमारे जॉब में, इतना कार्टन को उठाना सबसे मुश्किल काम है। इससे मुश्किल काम हमारे जॉब में और कुछ भी नहीं है। जस्ट कस्टमर सर्विस है, हेलो हाय, यानी कि कैसे हो, बस तबीयत ठीक है, आज का दिन कैसे चल रहा है,
इंग्लिश में यही पूछना है और हिसाब किताब की काम है, दैट्स इट। सो मज़ा आ रहा है, एंजॉय मैं कर रहा हूँ। हमेशा वो काम करो जो आपको खुशी दे, जिसमें आप खुश हो, जिसमें आप मुतमईन हो। तो मैंने अपनी जॉब फिनिश कर दी है और अभी घर की तरफ जा रहा हूँ। ऑलरेडी नमाज भी पढ़ा है मैंने, क्योंकि रास्ते में मस्जिद आ रही थी और बारिश बहुत ज़बरदस्त हो रही है, बहुत ही ज़बरदस्त बारिश 2-3 घंटों से हो रही है। आज बहुत ही खूबसूरत दिन है, बारिश भी है, थोड़ी सी हवा भी चल रही है। अल्हम्दुलिल्लाह मैं घर को पहुंच गया हूँ। बारिश हल्की हल्की बारिश हो रही है 2-3 घंटे से, ये आप देख सकते हैं। बहुत ही खूबसूरत मौसम है। तो ये बारिश आज 5-6 घंटे से बहुत ज़्यादा बारिश हो गई है, अभी बहुत तेज़ हो गई है। मेरा प्लान था कि आज जो है मैं जाऊंगा न्यू ईयर के जो फायरवर्क्स होती है सिटी में, लेकिन मुमकिन नहीं होगा क्योंकि आज रात को भी बारिश होगी। इसी बारिश में जाना बहुत मुश्किल है, फिर वहाँ खड़ा होना तो मुश्किल होगा। सारा प्लान ख़राब किया इस बारिश ने। तो आज बारिश का मज़ा घर पे लेते हैं और कुछ अच्छा पकाते हैं। बाहर निकलने का मौका ही नहीं मिला आज। ज़बरदस्त बारिश हो रही है, बहुत ही ज़बरदस्त। एक्सेप्ट करना है, जिस हाल में भी इंसान हो उसको एक्सेप्ट करना है। और जो साल गुज़रा है 2021 वो तो ऑलरेडी गुज़र गया। 2022 के लिए कोई न्यू प्लान बनाएंगे। अपने लिए टारगेट सेट करो, तो जहाँ भी हो खुश रहो और मुझे अपने दुआओं में याद रखो। जो भी मेरे पेज पे न्यू हो तो मेरे पेज को फॉलो एंड लाइक्स और कमेंट्स ज़रूर करें कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। फ्री में ऑस्ट्रेलिया आपको एंजॉय करवाएंगे, ऑस्ट्रेलिया के बारे में, ऑस्ट्रेलिया के वीज़े के बारे में, ऑस्ट्रेलिया के खूबसूरत जगहों के बारे में। तो मुझे फॉलो करते रहो और मेरे पेज को शेयर करो। सो मिलते हैं